दोस्तों, क्या गेमिंग पीसी को बिल्ड करना आज के समय में बहुत ही ज्यादा डिफिकल्ट हो गया है? क्योंकि एक बात बताऊं, गेमिंग पीसी या पीसी बिल्डिंग है ना, बहुत ही एक्सपेंसिव हुआ करती थी इंडियंस के लिए। जिसके अंदर कई सारे लोग यहाँ पे चलो रिसर्च तो करते थे, कौन सा प्रोसेसर अच्छा है, कौन सा ग्राफिक कार्ड अच्छा है, लेकिन कभी भी ज्यादातर लोग खुद से असेंबल नहीं करते थे यार। ये अपने पीसी बनाने वाले भैया के पास जाते थे, उनको स्पेसिफिकेशन बताते थे और वो उनको अपने हिसाब से एक पीसी बनाकर दे देता था। लेकिन फिर भी इंडिया में ना बहुत ही कम लोग थे जो यहाँ पे लिटरली पीसी को खुद बनाते थे। क्योंकि पीसी को बनाने में सबसे बड़ी दिक्कत है क्योंकि ऑलरेडी कंपोनेंट काफी महंगे, मदरबोर्ड महंगा है, यहाँ पे प्रोसेसर महंगा है और लोगों को डर ये भी लगता है कहीं कुछ गलती से पिन वगैरह इधर उधर हो गई ना तो यार भैया लाखों का नुकसान हो सकता है, मदरबोर्ड या प्रोसेसर भी खराब हो सकता है। और ये सारी चीजें इंडिया में पहले तो सस्ती में नहीं थी, लेकिन जब से ग्लोबल लेवल पे रैम प्राइसेस धीरे धीरे इंक्रीज होने लगे ना तो यार गेमिंग पीसी भी बिल्ड करना ना बहुत ही धीरे धीरे अमीरों का शौक होता जा रहा है। क्योंकि सच बात है कि गेमिंग पीसी तो ऑलरेडी कम बिल्ड होते थे, DIY पीसीज तो और भी कम थे और रेगुलर पीसी बिल्डिंग का कल्चर बहुत ही ज्यादा लिमिटेड था। लेकिन हाँ, ग्लोबल लेवल पे कई सारे लोग यहाँ पे पीसी को बिल्ड करना पसंद करते थे क्योंकि उसे बनाने में मजा आता था और चीज अच्छी थी। आज के समय में सबसे पहली चीज तो है कि रैम प्राइसेस इंक्रीज होना शुरू है और रैम प्राइस अब इस लेवल पर है कि लोग यहाँ पे जो कंप्यूटर्स बनाना चाहते थे वो तो ऑलमोस्ट यहाँ पे बना ही नहीं पा रहे। मतलब अगर हम सिर्फ रैम प्राइसेस की बात करें वो तो हाई हो चुके हैं, लेकिन इसके अलावा मार्केट के अंदर जितने भी SSDs, पेन ड्राइव, इवन जो हार्ड ड्राइव्स होती है उनकी कीमतें भी ज्यादा इंक्रीज हो चुकी है। तो अब बिना SSD हार्ड ड्राइव रैम के कहाँ से आप बना सकते हो? और कहानी सिर्फ यहाँ पे खत्म नहीं हो रही, यहाँ पे ऑलरेडी जो मदरबोर्ड्स के प्राइसेस है वो भी इंक्रीज हो रहे हैं। यहाँ तक कि जो प्रोसेसर बनाने वाली कंपनीज है वो भी लिमिटेड है, इंटेल और AMD। उनका भी आज के समय काफी हद तक जो फोकस है ना वो आपका AI सर्वर पे जा चुका है, जहाँ पे AI सर्वर्स के लिए प्रोसेसर्स वगैरह लोग डेवलप कर रहे हैं और कंज्यूमर लेवल पे अभी भी चीज आ रही है, लेकिन थोड़ा सा एक बैक सीट यहाँ पे ले ली स्पेशली इंटेल और AMD ने। सिमिलर केस आपके GPU साइड में एनवीडिया जैसी कंपनी तो खुलेआम बोलते कि आज के समय में गेमिंग से ज्यादा प्रायोरिटी AI चिप्स और AI के लिए जो GPUs होता है वो बनाने में है। और जो GPUs जो उनकी प्रायोरिटी हुआ करते थे अब उसने भी बैक सीट ले ली है, जहाँ पे नई टेक्नोलॉजीज बहुत ही ज्यादा जल्दी आया करती थी, एनवीडिया नई नई चीजें दिखाया जाता करता था, अब उसमें भी स्लो डाउन आ चुका है। 40 सीरीज के बाद 50 सीरीज के आने में टाइम लगा, 50 सीरीज के बाद 60 सीरीज के जो GPUs आएंगे उसमें और ज्यादा यहाँ पे टाइम लगेगा। इसके साथ ही AMD जो ऑलरेडी मार्केट में थोड़ा पीछे छूट गया था GPUs और CPU वाले मार्केट में, उसको यहाँ पे पता चला है वो यहाँ पे सीधे सीधे शिफ्ट कर गया है आपके AI सर्वर्स के अंदर। और अगर हम लोग बात कर रहे हैं तो कहानी यहाँ पे खत्म नहीं होती, एक एक जो PC कंपोनेंट जो यहाँ पे यूज की जाते थे ना उनकी कीमतें बढ़ी, जैसे कि जो PSUs पावर सप्लाई होती है उनकी कीमतें, या जो कैबिनेट्स यूज किए जाते थे उनकी कीमतें, या फिर जो केबल्स वगैरह यूज किए जाते थे या अलग अलग एक्सेसरीज को यूज किया जाता था, कहीं ना कहीं उनकी कीमतें भी बढ़ी है। इवन ये भी पता चलता है कई सारे जो PC कंपोनेंट बनाने वाले जो मैन्युफैक्चरर्स है ना वो आज के समय में उतना माल बेच नहीं पा रहे जितना माल वो बेचा करते थे। और उनका ये भी कहना है जिसके अंदर आपके बड़े बड़े PSU कैबिनेट मेकर्स हो गए, अगर ऐसी स्थिति चलती रही तो 1-2 साल तक ये कंपनीज शायद बैंकरप्ट भी हो सकती है और बंद भी हो सकती है। और ये बहुत ही अलार्मिंग सिचुएशन है क्योंकि आज के समय में एक PC बिल्ड करना महंगा हो गया और जिस तरीके से रेट कम हो नहीं रहे और धीरे धीरे से बढ़ते जा रहे हैं, एक नया गेमिंग PC बिल्ड करना बहुत ही डिफिकल्ट टास्क है। और सिर्फ गेमिंग PC तक बात नहीं है, अगर किसी को अगर एडवांस लेवल पे सिर्फ गेमिंग ही करनी है ना तो वो भी काफी महंगा है। यानी कि आज के समय में PlayStation का प्राइस इंडिया में हाइक हो चुका है। इसके अलावा PlayStation 6 के बारे में बोला जा रहा है, उसकी कीमत $1000 प्लस यानी कि इंडियन प्राइसिंग में 1 लाख रुपए के ऊपर हो सकती है। ये भी बोला जा रहा है कि यहाँ पे ऑलरेडी जो गेमिंग लैपटॉप्स होते हैं उनकी कीमतें और ज्यादा इंक्रीज होंगी। तो गेम खेलना बहुत ही ज्यादा एक्सपेंसिव हॉबी होता जा रहा है, वो भी तब जब आज के समय जितने भी लेटेस्ट गेम जो लॉन्च होते हैं वो हैवी डिमांडिंग होते हैं और आपके एंट्री लेवल हार्डवेयर पे बहुत ही रो रो के चलते हैं। एक सिंपल सी बात है कि GTA 6 अभी लॉन्च होने वाला है PlayStation में, लेकिन PlayStation 5 और Xbox की सीरीज के बाद जब ये PC पर आएगा तो डेफिनेटली इसके लिए आपको बहुत ही तगड़ा ग्राफिक कार्ड और बहुत ही तगड़ी रैम चाहिए होगी PC पे रन करने के लिए। और कितने लोगों के पास उस समय एक प्रॉपर PC होगा, ये एक सोचने वाली बात है। और शायद गेम कंपनीज के लिए भी ये भी एक मौका है जहां पे एक ऐसा गेम ये लोग डिजाइन कर सकते हैं जो आपके एंट्री लेवल हार्डवेयर पे चले और इतना ज्यादा डिमांडिंग नहीं हो। क्योंकि पिछले 8 से 10 साल में ग्राफिकल इंप्रूवमेंट इतना नहीं आया है, लेकिन यहाँ पे जो डिमांड बढ़ती गई है, PC हार्डवेयर की जो रिक्वायरमेंट इंक्रीज होती गई है वो बहुत ही एक्सपोनेंशियल है।
और सिर्फ इतनी बात नहीं है, यहाँ पे गेमिंग पीसी को बिल्ड करना तो मुश्किल है, लेकिन रेगुलर पीसी के कंपोनेंट भी महंगे, तो सिंपल पीसी भी बहुत ही कम मिल रहे हैं यहाँ पे। और जितनी भी ज़्यादातर जो बड़ी बड़ी कंपनीज है वो आज के समय आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के हार्डवेयर और सर्वर्स को बनाने में फोकस कर रही हैं, क्योंकि वहाँ पे कंपनीज के लिए ज़्यादा से ज़्यादा प्रॉफिट है। और यही पूरी इंडस्ट्री के लिए ना एक अलार्मिंग सिचुएशन है कि किस तरीके से पीसी बिल्डिंग का जो कल्चर होता है ना वो धीरे धीरे बिल्कुल ही खत्म होता जा रहा है। और यहाँ पे ऑलरेडी डिमांड अब पता है किस चीज़ की हो रही है, पुराने ग्राफिक कार्ड्स की, पुरानी रैम की, पुराने यूज्ड हार्डवेयर, यूज्ड एसएसडीज की, यहाँ तक कि रिफर्बिश्ड गेमिंग लैपटॉप्स, ग्राफिक कार्ड्स, रिफर्बिश्ड लैपटॉप, सेकंड हैंड लैपटॉप, सेकंड हैंड जीपीयूज, इसकी डिमांड मार्केट में बहुत हो रही है। क्योंकि फर्स्ट हैंड खरीदना ही जब इम्पॉसिबल हो रहा है तो लोग सीधे सेकंड हैंड के पीछे ही जाएंगे। और हाँ, मार्केट में अगर एआई हार्डवेयर के कारण सिचुएशन ऐसे ही बिगड़ती रही, एआई कंपनीज और रैम खरीदते रही और उस चक्कर में छोटी छोटी जो पीसी कंपोनेंट के हार्डवेयर कंपनीज थी वो अगर अब इनसे इंपैक्ट होते रहे, तो आप ये भी समझ सकते हैं कि धीरे धीरे मार्केट से पीसी बिल्डिंग का कल्चर ही यहाँ पे खत्म हो जाए। इवन मिस्टर जेनसन हुआंग जो एनवीडिया के सीईओ, उन्होंने सीधे सीधे ये नहीं बोला कि पीसी बिल्डिंग खत्म हो गई। उनका यहाँ पे सीधे सीधे ये हिंट है कि फ्यूचर ऑफ पीसी होगा एआई पीसीज, एज कंप्यूटिंग, ये सब। यानी कि आप खुद सोचिए कि पिछले 1 साल के अंदर अंदर यहाँ पे मेमोरी क्राइसिस हो गया, लोग पीसी बिल्ड नहीं कर पा रहे। लेकिन उसी बीच में माइक्रोसॉफ्ट ने अपनी एक्सबॉक्स की क्लाउड गेमिंग इंडिया में लॉन्च कर दी। यहाँ तक कि एनवीडिया की जीफोर्स नाउ भी अब इंडिया में लॉन्च हो गया। तो सीधे सीधे देख के ये समझ में नहीं आ रहा कि कहीं ना कहीं कंपनीज का यहाँ पे ये फोकस चल रहा है, बड़ी बड़ी कंपनीज का, $1 बिलियन $1 बिलियन कॉर्पोरेशंस का, कि यहाँ पे हम कंज्यूमर से सारी चीजें खींच के हम अपने पास ही रखें और कंज्यूमर कुछ भी ओन नहीं कर पाए और सिर्फ चीजें रेंट करे। यानी कि अगर किसी और गेम खेलना है तो भाई जीफोर्स नाउ का सब्सक्रिप्शन लो, हम उसमें RTX 5080 दे देंगे, कमाल का प्रोसेसर, जीपीयू, स्टोरेज सब दे देंगे, आपको बस लॉगिन करना है, पैसा देना है और जो गेम खेलना है आप खेलिए। यहाँ पे सीधी बात है कि आप यहाँ पे पैसा तो सबके लिए दोगे लेकिन रियलिटी में कोई भी चीज ओन नहीं कर पाओगे। इवन यही एक वजह है जिस वजह से ग्लोबल लेवल पे यहाँ पे लिटरली एक पूरा बॉयकॉट और पूरा प्रोटेस्ट चल रहा है, जिस वजह से जो गेम डिस्क, जो सोनी ने बोला है कि सोनी प्ले स्टेशन के अंदर 2028 जनवरी के बाद से प्ले स्टेशन की डिस्क खत्म कर रहा है, तो उससे भी लोग यहाँ पे परेशान है। उन्होंने ये बोला है कि यहाँ पे अगर पहले क्या होता था कि आप गेम की सीडी या डिस्क खरीद के आप अपने कंसोल के अंदर डाल के उसे रन कर सकते थे, उस पर गेम खेल सकते थे, भले ही आपका कंसोल इंटरनेट से कनेक्टेड नहीं है। लेकिन अब आपको कंसोल खरीदना है, वो इंटरनेट से कनेक्टेड होगा, वहां से आप गेम का डिजिटली लाइसेंस लोगे और उसको आप यूज करोगे। यानी कि बिल्कुल वैसा है कि आप पैसा दोगे लेकिन आप ओन कुछ भी नहीं करोगे, आप डिजिटली चीजें यहाँ पे रेंट पे लोगे। इसी चीज का फायदा उठा रहे, यानी कि बिल्कुल नेटफ्लिक्स जैसा मॉडल है। नेटफ्लिक्स पे आप हर महीने पैसा देते हो और उसके अंदर फिर भी आप कोई भी फिल्म, वेब शोज को ओन नहीं करते। जब तक आप पैसा देते रहोगे तब तक आप एंजॉय कर सकते हो, उन मूवीज को देख सकते हो, लेकिन जैसे सब्सक्रिप्शन खत्म, आपके पास एक्सेस खत्म। और यही सारी चीजें पीसी के अंदर हो रही है। मतलब किसी के पास अगर एक प्रॉपर पीसी होता था ना तो वो उसे अपने हिसाब से कस्टमाइज कर सकता है, जो चेंज करना चाहे वो कर सकता है, अपने हिसाब से ऑप्टिमाइज कर सकता है, जो सॉफ्टवेयर डालना है वो चलाए। भाई लिनक्स डालना है लिनक्स चलाए, पुराना हार्डवेयर चलाए, पुराना ऑपरेटिंग सिस्टम चलाए, किसी को आज के समय में नए हार्डवेयर पे विंडोज एक्सपी चलाना है तो वो चलाए। सब उसके पास फंक्शनलिटी, जैसा सॉफ्टवेयर चलाना है, जो चीज़ करनी है वो कर सकता है। ये चीज़ का पावर यहाँ पे हट रहा है। तो ये एक काफ़ी बड़ी चीज़ है जिसमें हमारी जो पूरी इंडस्ट्री होती है, स्पेशली गेमिंग पीसी बिल्डिंग की, वो यहाँ पे जा रही है। और देख के अब ऐसे ही लग रहा है कि फ्यूचर अब एक ऐसा होने वाला है कि पहले तो आप सॉफ्टवेयर ओन नहीं करते थे, चलो वो बात तक लोगों को समझ में आ गई, लेकिन अब आप हार्डवेयर भी शायद फ्यूचर में ओन ना कर पाओ। इस डायरेक्शन में कहानी चल रही है। और इसी देख के लगता है कि यार जो पीसी बिल्डिंग है ना धीरे धीरे खत्म ही हो रहा है और इसका मार्केट यहाँ पे श्रिंक हो रहा है। सैड रियलिटी यही है, मार्केट में हम इस बारे में कुछ कह नहीं सकते, लेकिन अब देखने वाली बात है कि आने वाले समय में होता क्या है। क्योंकि रैम प्राइसेस तो धीरे धीरे देखो कम तो होने नहीं वाले, ना ही एसएसडी की कीमतें कम होने वाली, ना ही हार्ड डिस्क की कीमतें। और जैसे एनवीडिया ने अपनी प्रायोरिटी यहाँ पे शिफ्ट कर दी है यहाँ पे आपकी एआई कंपनीज के ऊपर, तो यहाँ पे देख के ऐसा भी नहीं लग रहा कि आने वाले समय में एनवीडिया कुछ बहुत हाई एंड जीपीयूज निकालेगा, लेकिन वो अच्छे प्राइसिंग में होंगे। और प्राइसिंग की बात करो तो AMD तो 2026 में ऐसे जीपीयूज को निकाल रहे हैं जिसके अंदर 4 GB की वीरैम है। तो आप खुद सोच के देखिए क्या ये चीज़ें वैल्यू फॉर मनी या वर्थ इट रहेंगी आने वाले लॉन्ग रन के अंदर, या फिर सब कुछ सर्वर्स के साइड, क्लाउड साइड ही यहाँ पे शिफ्ट हो जाएगा। ये एक डार्क रियलिटी जो यहाँ पे हो रही है। यानी कि सीधी बात है कि
पीसी बिल्डिंग ऑब्वियसली मेरे हिसाब से खत्म तो नहीं होने वाला, लेकिन जिंदा रहेगा। लेकिन जो लोग ज़्यादा पैसा दे सकते हैं, सीधी बात है, जो अमीर लोग हैं ना, वही इस चीज़ का यहाँ पे फ़ायदा उठाएंगे, वही एक महंगा पीसी खरीदेंगे और वही वहाँ पे गेमिंग वगैरह सारी चीज़ें शायद एंजॉय कर पाए। चीज़ें बिल्कुल ही खत्म नहीं होंगी, लेकिन जिस चीज़ पे आपका बजट पीसी बिल्ड्स रहती थी या बजट में पीसीज जो बनते थे ना, जिन कंपोनेंट्स जिन चीज़ों के लिए वो जाने जाते थे, वही चीज़ें खत्म हो रही है और नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल हो गया है एक यूजेबल गेमिंग एंट्री लेवल बिल्ड क्रिएट करना 50,000 60,000 में, इवन 1 लाख रुपए के नीचे भी। ये भी एक चीज़ है यहाँ पे। और मार्केट में सिर्फ गेमिंग पीसी सिर्फ इसलिए चल रहे हैं क्योंकि पुराने हार्डवेयर्स अभी भी मार्केट में, लेकिन धीरे धीरे जैसे जैसे वो अपडेटेड होते जाएंगे और घूम फिर के लोग को जब महंगा खरीदना पड़ेगा तो एक यहाँ पे दिक्कत का सामना करना पड़ेगा। यही एक चीज़ है यार जो इंडस्ट्री में आज के समय में चल रही है कि आप खरीदोगे तो सब कुछ, लेकिन आप कुछ ओन नहीं कर पाओगे। और यही एक डार्क रियलिटी है पीसी बिल्डिंग की। अब देखते हैं कि आने वाला फ्यूचर क्या रहता है, क्योंकि जिस तरीके से कहानियाँ चल रही है, बड़ी बड़ी कंपोनेंट मैन्युफैक्चरिंग कंपनीज जो थी, जो यहाँ पे आपके हार्ड ड्राइव्स को कई लोग बना रहे थे, कई लोग एसएसडीज को बना रहे थे, वहाँ पे उनको दिक्कत आ रही है। और कई सारे लोग पिवट कर रहे हैं एआई कंपनीज के ऊपर कि इंटरप्राइज ग्रेड की एसएसडीज और सर्वर्स के लिए हम कंपोनेंट किस तरीके से बना सकते हैं, उनके लिए कैबिनेट किस तरीके से डिज़ाइन कर सकते हैं, या पावर सप्लाई जो अभी हम कंज्यूमर के लिए बना रहे थे वो हम पिवट करके कैसे एआई कंपनीज के पीछे ले जा सकते हैं। तो यही एक चीज़ है। और ऐसा नहीं कि एआई कंपनी ने सिर्फ और सिर्फ रैम को खा लिया है, रैम खाने से यहाँ पे बाकी चीज़ों की सप्लाई पर भी शॉर्टेज पड़ी है और सीधे सीधे जो पीसी के अंदर जो हार्डवेयर लगता था वहाँ पर भी पिवट आ गया एआई सर्वर्स के ऊपर। और ये कहानी तब तक चलती रहेगी जब तक एआई सर्वर्स यहाँ पे प्रॉपर तरीके से बिल्ड नहीं हो जाते और जो डिमांड वो लोग फुलफिल करना चाहते हैं, जिस चीज़ को अचीव करना चाहते हैं, वो नहीं हो पाता। अब ये एआई बबल देखने वाली बात है कि फ्यूचर में बस्ट होता है कि नहीं होता, और प्राइसेस जो रहते हैं वो डाउन होते हैं कि नहीं, और जो इंडस्ट्री रहती है खासतौर पर पीसी बिल्डिंग इंडस्ट्री, क्या ये दोबारा से वापस आती है कि नहीं। देखो इंडिया में तो बहुत ही कम था इसका एक्चुअली में इम्पैक्ट। इंडिया में आज भी लैपटॉप का पेनिट्रेशन यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा है और गेमिंग भी इंडिया के अंदर मोबाइल फ़ोन के अंदर रहती है, लेकिन फिर भी एक अच्छा नीश कैटेगरी था जिसको पीसी बिल्ड करना है, जिसको शौक होता है, वो लोग यहाँ पे करते हैं। और ये उन शौकिया लोगों के लिए दिक्कत है जो हार्डवेयर की नॉलेज रखते हैं, टिंकरिंग करना पसंद करते हैं, और जो नर्ड्स होते हैं ना, उनके लिए एक सैड न्यूज़ है कि जो चीज़ पहले थोड़ी आसान थी, अफोर्डेबल थी, एक बार लोग सोचते थे कि हम पीसी बिल्ड कर लेंगे, इतना कि पैसे जोड़ते थे कि 1-1.5 लाख रुपए मेरे को जोड़ना, उसके बाद मैं बढ़िया सा पीसी बिल्ड करके उस पर गेम खेलूंगा, वो चीज़ है ना थोड़ी सी पीछे होती जा रही है। और कई सारे लोग का जो पीसी बिल्डिंग का जो सपना है ना, शायद ये भी हो सकता है कि वो शायद एक सपना ही रह जाए, क्योंकि जब मैं भी छोटा था ना तो मेरा भी सपना था गेमिंग पीसी, गेमिंग लैपटॉप या प्ले स्टेशन खरीदने का। और धीरे धीरे जब आप कमाने लगते हो ना तो इस तरीके से सपना पूरे करते हो और उसे देख के काफ़ी अच्छा लगता है। लेकिन सैड रियलिटी है कि अब इंडस्ट्री की हालत ऐसी हो रही है कि शायद ये सपने शायद फ्यूचर में कभी पूरे ना हो पाए और एक क्लाउड की तरफ एक शिफ्ट मेजर यहाँ पे आ जाए। देखने वाली बातें क्या रहता है, इस बारे में आप लोग क्या सोचते हैं, क्या क्लाउड के ऊपर शिफ्ट होगा या फिर इसी तरीके से जो पीसी हार्डवेयर जो महंगा हो रहा है, क्या इसी डायरेक्शन में यहाँ पे चलता रहेगा? सोचने वाली बात है। आप लोग नीचे कमेंट बता सकते हैं अपना ओपिनियन। बाकी आज के इस वीडियो में बस इतना ही। थैंक यू अपने रहने के लिए। मैं आपसे मिलता हूँ अपने नेक्स्ट वीडियो के अंदर। गुड बाय।